ये सैमसंग का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है जो कि 6 साल पुराना है। इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है, मैं बता स्पीड में बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, नॉइज़ आ रहा है। लाइक चैनल पर नए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अभी हमने पावर ऑन करके स्टार्ट कर दिया है। एक बार इसका चेक कर लेते हैं। हमको अभी इसकी जो शॉकअप पेड आउट जा रहा था तो हमने चेक किया है। देखिए किस तरह का मूवमेंट कर रहा है इसका ड्रम पूरा। इसके जो शॉकअप है जा चुके हैं, इसको रिप्लेस करना पड़ेगा शॉकअप को, तब जाके इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। हम पहले एक बार पूरा ओवरऑल चेकअप कर लेते हैं। हमने इसका टेस्ट मोड लगा दिया है। पहले पानी लिया, फिर घुमा क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, फिर स्पिन किया, प्रॉपर ड्रेन किया। मशीन में जो प्रॉब्लम है, इसके शॉकअप का प्रॉब्लम है, इसका रिप्लेस कर देंगे, इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी। गाइज जब इसका शॉकअप लगाएंगे तो हम इसका वीडियो अपलोड कर देंगे चैनल पे। गाइज चैनल बनाए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करिए।